राजस्थान एंड मध्य प्रदेश में हाल ही में कुल मिला के 12 बच्चे का काफ सिरप की वजह से मौत हो गया। इसके बाद सेंट्रल हेल्थ मिनिस्ट्री ने एक बहुत ही इम्पोर्टेंट एडवाइजरी इशू किया है 3 अक्टूबर 2025 में। अगर आपके घर में छोटा बच्चा है तो आपको इस एडवाइजरी को ज़रूर पढ़ना चाहिए। इसमें बोला जा रहा है कि The center has issued an advisory to all state and union territory on the rational use of cough syrup in the pediatric population. The Union Health Ministry has advised that cough and cold medication should not be prescribed or dispensed to children below 2 years. इसका मतलब है कि अभी से 2 साल के नीचे के बच्चे के लिए किसी भी प्रकार का काफ एंड कोल्ड मेडिकेशन को प्रिस्क्राइब नहीं किया जाएगा। देन और भी बोला है, इट सेड दिस आर जनरली नॉट रिकमेंडेड फॉर चिल्ड्रेन बिलो 5 years एंड अबव दैट एनी यूज शुड फॉलो केयरफुल क्लिनिकल इवेलुएशन विथ क्लोज सुपरविजन एंड स्ट्रिक्ट एडहेरेंस टू एप्रोप्रिएट डोजिंग एंड अवॉइडिंग मल्टीपल ड्रग कॉम्बिनेशन। मतलब कि 5 साल के नीचे के बच्चे के लिए भी काफ सिरप का यूज़ कम किया जाएगा। अगर कुछ केसेस में देना ही पड़े तो उसका डोज एंड ड्रग कॉम्बिनेशन को लेके बहुत ही केयरफुल रहना होगा।